तो कैसे हो भाई और उनकी बहनों। तो आज हम इंस्टाग्राम के रीलर की बात कर रहे हैं जो इंस्टाग्राम पे कैंसर फैला रखे मॉम एंड सन के बारे में। तो बिना बकचोदी की वीडियो शुरू करते हैं। तुमने देखा है गौर से मुझको, क्या कभी गौर नहीं किया तुमने? नहीं। और मैं जिसको चाहूं उसे पागल कर दूं, कह दे तुझे नहीं किया मैंने। बहन चोद हम आंटी लोग को थोड़ी ना देखते हैं, इतना तो चलता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो।